The next chapter we have to begin is a continuation of the light chapter known as human eye. In this chapter we are having three areas. The first area talks about the structure and function of human eye, which we are going to cover in this video. In the second part we'll talk about defects of eyes. There are four defects that will be covered: myopia, hypermetropia, presbyopia and cataract. And in the last part of the chapter we will talk about the phenomena of light which we observe in our daily life. So let's begin to study the structure and function of the various parts of human eye. As you all know that humans have a pair of eyes placed inside the eye sockets of your skeleton. This, as you can see, is the complete eyeball. This eyeball has an outer membrane which has three layers, which is not actually in your syllabus. You just need to know that there are three membranes which make the outer eyeball. This convex bulging area is the area that we can see from outside in our eye, which is known as the cornea. This outer bulging area is transparent and allows the light to enter. So I'll first tell you the various parts and then we'll come back to the functions. So this is the entire eyeball. This outer bulging convex part is the cornea. Just behind the cornea you can see a pair of iris. This iris is a muscular diaphragm. The functions I will tell you later. This opening between the iris, the small opening, this is the pupil through which the light actually enters the eye. Then you have a convex lens, the eye lens. It is a lens made up of a special type of transparent protein, and this lens is held in its position by a pair of ciliary muscles. So cornea, iris, pupil, the eye lens and the ciliary muscles, these make the front area of your eye. Then you have this inner cavity of the eyeball which is filled with a liquid, and that liquid is known as vitreous humor. Here the space between the eye lens and the retina is filled with a specific liquid called vitreous humor, and the space between the cornea and the eye lens is filled with a liquid called aqueous humor. Now the inner part of your eye, as you can see, this opaque membrane, the innermost opaque membrane, is labeled as retina. This retina is nothing but the screen on which your image of the object is formed, right? So retina is the innermost layer of the eyeball, which is opaque, and it is made up of light sensitive cells called the rods and the cones. Light sensitive cells means the cells which respond to light, because you can see anything only once the light is able to enter your eye. Otherwise, even if you have a pair of eyes which are perfectly healthy, but if there is no light, there is no vision. So light plays the major role in the process of seeing of objects. Then, as you can see here, this is the optic nerve, because the eye is one of your receptors. We have just finished with the bio chapter in which you have learned that what are receptors. These receptors, they receive the signals about any object that is approaching you. Those signals are converted into a nerve impulse by the special cells of your retina. As I told you, these cells are light sensitive. So these cells, they are capable of converting the stimulus into a nerve impulse, as you can see in this diagram. The stimulus gets converted into nerve impulse and it travels through the optic nerve and reaches the brain. The brain has a big role to play in the vision. It is the brain which actually helps you to recognize what you are seeing, because the eye simply does the function of formation of image. Now, once again, let's see the parts and their functions now. As I told you, the outermost portion of your eye is convex in shape, outer bulging convex.
And this cornea, it does two major functions. Number one, allows the light to enter from various directions because it is spherical in shape. And because of its convex nature, the major part of refraction of light takes place due to the cornea. See, the phenomena which helps in image formation in your eye is refraction. हम ऑलरेडी लाइट चैप्टर पढ़ चुके हैं. आपने देखा है कि लाइट कैन बी रिफ्लेक्टेड एंड लाइट कैन बी रिफ्रैक्टेड. रिफ्लेक्शंस करने के लिए मिरर चाहिए होते हैं और रिफ्रैक्शन करने के लिए लेंस चाहिए होता है. सो जिस फिनोमिना से हमारी आई के अंदर इमेज बनती है, दैट फिनोमिना इज रिफ्रैक्शन. एंड ऑफकोर्स वी हैव अ लेंस, वी हैव अ लेंस इन साइड द आई, बट दिस लेंस डज द रिफ्रैक्शन definitely, but major refraction of light is because of the cornea. So two functions of cornea, transparent hai isliye light ko andar aane deti hai, and bending of light mein role play karti hai because of its convex structure. Then coming to the iris, as you can see, iris ke liye maine abhi ek keyword bola aapko, it is a muscular diaphragm which can contract as well as relax. मसल्स का काम ही कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन है. सो आयरिस का एक्चुअली क्या फंक्शन है? आयरिस एडजस्ट द साइज ऑफ द प्यूपिल. ये जो आयरिस के बीच में आपको जगह दिख रही है, होल, आप अपनी आईज को ध्यान से मिरर में देखेंगे तो आपको प्यूपिल नजर आएगा. प्यूपिल इज अ स्मॉल ओपनिंग जहाँ से एक्चुअली लाइट एंटर होती है इन टू द आई बॉल. सो आयरिस हेल्प्स इन एडजस्टिंग द अपर्चर ऑफ द प्यूपिल. कि प्यूपिल को कब छोटा करना है, कब बड़ा करना है, छोटा बड़ा क्यों करना है, अकॉर्डिंग टू द ब्राइटनेस ऑफ द लाइट. ऑल ऑफ यू नो, अगर हम बहुत ब्राइट लाइट में हैं बाहर, तो हमें थोड़ी सी लाइट चाहिए इमेज बनाने के लिए. अगर आपके प्यूपिल का साइज बहुत बड़ा होगा तो योर रेटिना कैन गेट डैमेज्ड. हेंस व्हेन यू आर इन अ ब्राइट लाइट, द आयरिस विल कॉन्ट्रैक्ट. कॉन्ट्रैक्ट करने से आयरिस का प्यूपिल के साइज को छोटा कर देती है. प्यूपिल छोटा हो जाता है और थोड़ी सी लाइट एंटर होती है, विच हेल्प्स इन द फॉर्मेशन ऑफ इमेज. और इसका ठीक उल्टा होता है व्हेन द लाइट इज वेरी डिम. व्हेन द लाइट इज डिम, द आयरिस विल रिलैक्स. रिलैक्स होगी तो ये ऊपर को जाएगी, रिलैक्स होगी एंड द प्यूपिल विल बिकम बिग इन साइज. एंड वंस द प्यूपिल बिकम्स बिग इन साइज, देन द अमाउंट ऑफ लाइट एंटरिंग बिकम्स लार्ज एंड यू गेट अ ब्राइट इमेज. इसीलिए आपने देखा होगा कि गर्मियों में जब आप ब्राइट लाइट से डार्क रूम के अंदर एंटर होते हैं, तो वो जो रूम, वो जो आपकी थोड़ी सी देर के लिए आपको लाइट दिखना थोड़ा कम हो जाता है. यू टेक अ फ्यू सेकेंड्स टू सी क्लियरली, बिकॉज आयरिस को रिलैक्स होने में जितने सेकेंड्स लगेंगे, उतनी देर के लिए आपको क्लियर विजन दिखाई नहीं देगी. राइट, देन कमिंग टू द प्यूपिल. प्यूपिल एज आई टोल्ड यू इज अ स्मॉल ओपनिंग and this pupil controls the amount of light entering the eye. Pupil chota hoga to light kam jayegi, pupil bada hoga to light zyada jayegi. Then coming to the ciliary muscles. Ciliary muscles do two functions. Number one, they hold the lens in its position. Ciliary muscles hi lens ko apni jagah par pakad ke rakhti hai. This is a ciliary muscle and this is also a ciliary muscle. Dusri cheez, बिल्कुल आयरिस की तरह सीलियरी मसल्स भी कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होती हैं. राइट, जब सीलियरी मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होंगी तो आपका जो लेंस है वो मोटा हो जाएगा. लेंस मोटा हो जाएगा बिकॉज दिस इज़ अ फ्लेक्सिबल लेंस. लेंस मोटा होते ही उसकी कॉन्वर्जिंग पावर बढ़ जाएगी, रेज को बेंड करने की ताकत बढ़ जाएगी एंड दिस विल डिक्रीज द फोकल लेंथ. जब कोई कॉन्वेक्स लेंस मोटा होता है तो उसकी कॉन्वर्जिंग पावर हाई होती है और उसकी फोकल लेंथ कम हो जाती है. तो जब हम किसी भी पास की चीज़ को देखते हैं तो हमारी सीलरी मसल्स बिल्कुल कॉन्ट्रैक्ट होकर लेंस को बहुत मोटा करके उसकी फोकल लेंथ को कम कर देती है. ऑन द कॉन्ट्ररी, व्हेन यू वांट टू सी अ फार ऑफ ऑब्जेक्ट, तो आपकी सीलरी मसल्स बिल्कुल रिलैक्स हो जाती हैं एंड लेंस पतला हो जाता है. लेंस पतला हो जाएगा तो उसकी कन्वर्जिंग पावर कम हो जाएगी और फोकल लेंथ बढ़ जाएगी. राइट, सो सीलियरी मसल्स एक्चुअली हेल्प इन मेकिंग द लेंस थिन एंड थिक. और थिन और थिक करके हम आई लेंस की कन्वर्जिंग पावर को कम और ज़्यादा करते हैं एंड फोकल लेंथ को एडजस्ट करते हैं.
देखो नॉर्मल जो हमारे लेंसेज होते हैं जो कांच के बने होते हैं उसमें ये पॉसिबल नहीं है। जो कांच के बने हुए लेंस हैं, आपने चश्मा पहना हुआ है, वो कांच का बना हुआ लेंस है, उसकी फोकल लेंथ फिक्स है, लेकिन आपकी आईज मैजिकल है। आपकी आई का जो कॉन्वेक्स लेंस है वो अपनी थिकनेस को चेंज कर सकता है, अपने आप को पतला मोटा कर सकता है विद द हेल्प ऑफ सीलियरी मसल्स। और ऐसा करने से वो फोकल लेंथ को चेंज एडजस्ट कर देता है। एंड दिस पावर टू एडजस्ट द फोकल लेंथ ऑफ द आई लेंस इज नोन एज पावर ऑफ एकोमोडेशन। द एबिलिटी ऑफ आर आई लेंस टू एडजस्ट इट्स फोकल लेंथ बाय कॉन्ट्रैक्टिंग एंड रिलैक्सिंग ऑफ द सीलियरी मसल्स इज कॉल्ड पावर ऑफ अकोमोडेशन। इसी वजह से हम एक ही पोजिशन पर खड़े होकर पास की चीज़ को भी क्लियर देख सकते हैं और दूर की चीज़ को भी क्लियर देख सकते हैं, राइट। देन कमिंग टू योर रेटिना, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू रेटिना एक्ट्स लाइक अ स्क्रीन ऑफ द आई। लाइट चैप्टर में आपने पढ़ा हुआ है कि अगर इमेज स्क्रीन पर बन रही है दैट मीन्स वो रियल इमेज है। सो द इमेज विच इज फॉर्म्ड इन योर आई इज अ रियल इमेज बिकॉज इट इज फॉर्म्ड ऑन द रेटिना। एंड रेटिना की जो सेल्स हैं दे आर लाइट सेंसिटिव सेल्स। तो जो भी इमेज बनती है रेटिना पर उसको रेटिना की लाइट सेंसिटिव सेल्स नर्व इम्पल्स में कन्वर्ट करके उसका मैसेज ब्रेन तक पहुंचा देती है। एंड देन द ब्रेन रिसीव्स द मैसेज अबाउट द ऑब्जेक्ट दैट यू आर सीन। एंड देन द ब्रेन हेल्प्स यू टू आइडेंटिफाई द ऑब्जेक्ट, इंटरप्रेट द ऑब्जेक्ट कि आपको क्या दिखाई दे रहा है। और वो जो इमेज बनी हुई है रेटिना पर जो ऑब्जेक्ट के हिसाब से इन्वर्टेड है, लेकिन आपको चीज़ें उल्टी थोड़ी दिखाई देती हैं बिकॉज इट इज़ द रोल ऑफ द ब्रेन टू मेक द थिंग्स अंडरस्टैंडेबल टू यू, राइट। देन कमिंग टू द लिक्विड विच इज़ फिल्ड हियर बिटवीन द कॉर्निया एंड द आई लेंस, उसको एक्वस ह्यूमर बोलते हैं। जो लिक्विड आई लेंस और रेटिना के बीच में है वो विट्रस ह्यूमर है। इन दोनों लिक्विड्स का कॉमन दो फंक्शंस हैं। नंबर वन, दीज टू लिक्विड्स दे कीप द आई लेंस मॉइस्ट, बिकॉज जब आई लेंस मॉइस्ट होगा तभी वो फ्लेक्सिबल होगा, फ्लेक्सिबल होगा तभी वो मोटा और पतला हो पाएगा और तभी हम उसकी फोकल लेंथ को एडजस्ट कर पाएंगे। सो दीज टू लिक्विड्स दे कीप द आई लेंस मॉइस्ट। नंबर टू, बिकॉज दे आर लिक्विड्स सो दे एक्ट लाइक डेंस मीडियम्स एंड हेंस ऑल्सो हेल्प इन द प्रोसेस ऑफ रिफ्रैक्शन। एंड एक्वस ह्यूमर जो लिक्विड है यहाँ, दिस ऑल्सो हेल्प्स इन फॉर्मेशन ऑफ टीयर्स। एंड टीयर्स का रोल, दे कीप द आई फ्री फ्रॉम एनी काइंड ऑफ इन्फेक्शन बिकॉज योर आई इज एन ओपनिंग। ये जो यहाँ पर विट्रस ह्यूमर है, दिस फिल्स दिस स्पेस बिटवीन द आई बॉल एंड दिस मेंटेन्स द शेप ऑफ द आई बॉल। सो विट्रस ह्यूमर हेल्प्स इन मेंटेनिंग द शेप ऑफ द आई बॉल। इट मेंटेन्स द इनफ प्रेशर सो दैट all your eye is properly fitted in the eye socket. So these were the functions of your eye, parts of the eye structure, function. All of you will draw this well labeled diagram in your FAIRCOM. Thank you.